ओम शांति। सभी का स्वागत है व्यक्त मुरली में। मस्तक सिंहासन पर स्थित रहते हुए बाप दादा का आवाहन करेंगे। प्यारे मीठे बाबा, मेरे परम सदगुरु, परम शिक्षक, अव्यक्त बाप दादा, हम बच्चों को मीठी मीठी मुरली सुनाने आ जाइए। बाबा को सम्मुख अनुभव करते हुए बाबा का हाथ सिर पर अनुभव करेंगे। दृष्टि लेंगे और उड़ चलेंगे पांडव भवन, हिस्ट्री हॉल। गॉडली स्टूडेंट बनकर सर्वशक्तियों को इमर्ज कर सुनते हैं बाप दादा के अव्यक्त महावाक्य। आज हम मुरली पढ़ेंगे। बुद्धि की अलौकिक ड्रिल 18/6/71 की मुरली है। बाबा कह रहे हैं, आवाज से परे रहना अच्छा लगता है व आवाज में रहना अच्छा लगता है। बोलो, क्या रहना अच्छा लगता है आपको? आवाज में रहना या आवाज से परे रहना? असली देश व असली स्वरूप में आवाज है। असली देश कौन कौन सा है? हमारा परम धाम। बाबा पूछ रहे हैं, क्या वो आवाज है वहां पे? जब अपनी असली स्थिति में स्थित हो जाते हो तो आवाज से परे स्थिति अच्छी लगती है ना। आज बाबा ने अमृत वेले आवाज से परे स्थिति में जैसे अपना ही सारा खोल के सामने दिखा दिया। जो करा सबको समझ आया, जो जॉइन थे। दीदी आज सुबह से लग रहा था जैसे बाबा ना डाटा एनालिस्ट के रूप में आया। और जैसे एक खुशी होती है ना जब हम अपने मोबाइल में या सिस्टम में एक डाटा हमारा मैनेज हो जाता है, तो एक बड़ा रिलैक्स सा फील होता है। ऐसे लग रहा है जैसे आत्मा का डाटा मैनेज हो गया हो। जैसे उम, हम्म। ऊपर वो सारी संस्कार। लिस्ट होती है ना, जैसे हाँ, सामने चल रही होती है, वो उसकी इतनी जीबी है, उसमें इतना हाँ, भरा हुआ है, उसमें इतना वेस्ट है। जैसे उसमें तीन चार चीज। स्टैकिंग हो गई, संस्कार, बुद्धि, मन, शक्तियाँ, गुण मैं भी वही सोची थी, क्या हो रहा है। में। और हालाँकि परसेंटेज इतने अच्छे से चेक नहीं हो पाई क्योंकि वो उस समय ही नहीं था, उस समय की परसेंटेज चेक कर पाते, हाँ, लेकिन परसेंटेज नहीं, लेकिन एक होती है ना, जैसे इसमें आगे की लाइन हाँ जी, इतनी है, इतनी लाइन भरी हुई है। हाँ, तो वो अनुभव हो रही थी, उसकी परसेंटेज तो नहीं दिख सकती। हाँ, लेकिन क्योंकि हाँ, ये अभी अनुभव हो सकता। मतलब हम हम्म। उसपे अब एक नेक्स्ट अपने आप से चेकिंग कर सकते हैं। ऐसा लगता है कि हम्म। डाटा मैनेज हो गया, अब बाकी का काम थोड़ा जो रह गया वो भी करना है। मतलब बहुत अच्छा हम्म। लगा। और जैसे कंसंट्रेशन इतनी ज़बरदस्त थी दीदी कि बिल्कुल जैसे हम सिस्टम पे काम करते हैं तो एक हाथ माउस पे होता है और बुद्धि कर्सर पे हाँ, वैसे ही होती लग है रहा ना। था कि यहाँ चल रहा है और उधर हमारा सामने सामने हाँ, दिखता जा रहा तो वैसे तो बुद्धि है। इधर-उधर भटक भी जाती है, लेकिन बिल्कुल बुद्धि कहीं गई नहीं। सारा मतलब डाटा पे ही, मतलब जैसे बहुत बड़ा काम चल रहा हो ना, भई इसके इसको। लिए इसके बात करने का कुछ मन ही नहीं कर रहा था कि अब उसके आगे क्या करें। अब उसके हाँ, बाद ऐसा लग रहा था इस देह में आके या यहाँ जाके मनसा वहां सेवा का जाके। भी मन नहीं कर रहा था और आपने अपने आप से ही छोड़ दिया हाँ, वो भी। इसीलिए वहीं छोड़ दिया है, बस इतना ही ठीक है। बिल्कुल सेम कंडीशन थी। तो वही बाबा बोल रहे हैं कि आवाज से परे रहना अच्छा लगता है कि आवाज में आना। अब जब उस स्थिति में आप गहराई से पहुंच जाओ, फिर उसके बाद में आपको बाकी चीजें भी ऐसे लगती है ना, ये भी एक्स्ट्रा में है। हम कहाँ उड़कर जा रहे हैं, कहाँ बैठ रहे हैं, वो सब भी ऐसा लगता है यही तो है हम। एक डेटा ही तो है, आत्मा क्या है? एक डेटा है। तो इसमें बाबा कह रहे हैं, ऐसी प्रैक्टिस हर एक कर रहे हो, जब चाहे जैसे चाहे वैसे ही स्वरूप में स्थित हो जाए। जैसे योद्धे जो युद्ध के मैदान में रहते हैं, उन्हों को जब भी और जैसा ऑर्डर मिलता है वैसे करते ही जाते हैं। ऐसे ही रूहानी वॉरियर्स को भी जब और जैसा डायरेक्शन मिले वैसे ही अपनी स्थिति को स्थित कर सकते हैं। हमसे पूछ रहे हैं बाबा।
क्योंकि मास्टर नॉलेजफुल भी हो और मास्टर सर्वशक्तिवान भी हो। तो दोनों ही, यानी ज्ञानी और योगी, मास्टर नॉलेजफुल भी, मास्टर सर्वशक्तिवान भी। जब बाबा शक्ति की बात करते हैं तो वह योग आता है। रूप भी, बसंत भी, और कितने नाम है, कल भी था ना कुछ। निराकारी भी, अलंकारी भी, ऐसे कई नाम दिए बाबा ने ज्ञान और योग के। तो दोनों ही होने के कारण, दोनों क्या, नॉलेजफुल, शक्तिवान होने के कारण एक सेकंड से भी कम समय में जैसे सॉरी, जैसी स्थिति में स्थित होना चाहे उस स्थिति में टिक जाए, ऐसे रूहानी वॉरियर्स हो। सब पता भी है, बाबा कह रहे नॉलेजफुल भी हो और शक्तिशाली भी हो। तो ये दोनों होने के कारण एक सेकंड से भी कम समय में जैसी स्थिति में स्थित होना चाहे उस स्थिति में टिक जाए, ऐसे रूहानी वॉरियर्स हो। जब चाहे परम धाम पहुंचे, जब चाहे सूक्ष्म वतन में पहुंचे, जब चाहे, जैसे चाहे, जो जो इच्छा मन संकल्प जैसा करे वैसी ही स्थिति हो जाए, ऐसे पूछ रहे बाबा, ऐसे हो। अभी अभी कहा जाए परम धाम निवासी बन जाओ, बन जाओ, तो ऐसी प्रैक्टिस है जो कहते ही इस देह और देह के देश को भूल अशरीरी परम धाम निवासी बन जाओ। अभी अभी परम धाम निवासी से अव्यक्त स्थिति में स्थित हो जाओ। ड्रिल चल रही बाबा की। अभी अभी सेवा के प्रति आवाज में आए, आ जाओ आवाज में, यानी देह में। सेवा करते हुए अपने स्वरूप की स्मृति रहे, ऐसे अभ्यासी बने हो। सेवा करते हुए भी अपने स्वरूप की स्मृति रहे, यानी देह में होते हुए भी देही की अनुभूति रहे, ऐसी अभ्यासी बने हो। ऐसा अभ्यास हुआ है। वह जब परमधाम निवासी बनने चाहे तो परमधाम निवासी की बजाय बार बार आवाज में आ जाए, ऐसा अभ्यास तो नहीं करते हो। अब यहाँ पे बाबा उल्टा कह रहे हैं, जब तुम देह में हो तब तो तुम देही रहो, वो ठीक है। लेकिन जब तुम पूरी तरह देही हो, परमधाम निवासी हो, तब तुम देह का अनुभव तुम्हें नहीं करना है। मतलब जब बैठक में कर रहे हो योग तुम, उस समय तुम पूरी परमधाम की स्थिति में हो, तब तुम्हें देह में नहीं आने की जरूरत है। लेकिन जब तुम देह के कार्य कर रहे हो, सर्विस में हो, तब तुम उस स्थिति में स्थित हो सकते हो। यानी यहाँ हो तो वहां ठीक है, लेकिन वहां हो अगर पूरी तरह, तो तुम्हें जरूरत नहीं है यहाँ आने की। अपनी बुद्धि को जहां चाहो वहां एक सेकंड से भी कम समय में लगा सकते हो। चलो ड्रिल करते हैं इस पे, पूछ रहे हैं बाबा तो। पहुंचो परम धाम फिर से। टच बाबा। वापस भ्रिकुटी। पहुंचो देवलोक में, सत्युग में। फलों के बगीचे में जाओ, एक आम तोड़ो, टेस्ट करो उसका। वापस आ जाओ भ्रिकुटी में। मंदिर में पहुंचो, सकाश दो भक्तों को। वापस आ जाओ भ्रिकुटी में। फरिश्ता बनो, ग्लोब को सकाश। फिर से वापस। बाबा कह रहे हैं, ऐसा अभ्यास हुआ है। मास्टर ऑल माइटी अथॉरिटी अपने को समझते हो, यही है मास्टर ऑल माइटी अथॉरिटी, यानी मास्टर बन जाए।
जब चाहे, जैसे चाहे, जितनी देर चाहे। अब चाहे कौन? आत्मा। अब ये चाहना श्रेष्ठ होनी चाहिए। ऐसे नहीं जब चाहे जहां चाहे मार्केट में बुद्धि चली जाए, जब चाहे जहां चाहे वापस आ जाए, ऐसी वाली बुद्धि नहीं। जब चाहे, जैसे चाहे, समर्थ संकल्प करना चाहे, समर्थ स्थिति में आना चाहे, वो है आत्मा का स्वराज्य। तो बाबा कह रहे हैं ऐसा मास्टर ऑलमाइटी अथॉरिटी अपने को समझते हो। जब ऑलमाइटी अथॉरिटी भी हो, तो क्या अपनी बुद्धि की लगन को अथॉरिटी से जहां चाहे वहां नहीं लगा सकते हो? अभी आपने कहा "हाँ, बाबा मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, मास्टर ऑलमाइटी अथॉरिटी हूँ"। बाबा कह रहे अब तुमने बोला, माना अपने को, तो क्या बुद्धि की लगन से ऐसा नहीं कर सकते हो? अथॉरिटी के आगे ये अभ्यास मुश्किल है, वह सहज है। जैसे स्थूल कर्मेंद्रियों को जब चाहो जहां चाहो वहां लगा सकते हो ना, हाथ को, पैर को ऊपर नीचे करना चाहो तो कर सकते हो ना। तो जैसे स्थूल कर्मेंद्रियों का मालिक बन जब चाहो कार्य में लगा सकते हो, वैसे ही संकल्प को व बुद्धि को जहां लगाने चाहो वहां लगा सकते हो ना। इसको ही ईश्वरीय अथॉरिटी कहा जाता है, यानी ईश्वरीय संस्कार। बाबा ने ये दी अथॉरिटी हमको ऐसा करने की, मालिकपन की। तो ये ईश्वरीय अथॉरिटी है, और ये हम बच्चों को ही प्राप्त है। तो इसको बाबा ने कहा ईश्वरीय अथॉरिटी कहा जाता, जो बुद्धि की लगन भी ऐसे ही सहज जहां चाहो वहां लगा सकते हो। जैसे स्थूल हाथ पांव को बिल्कुल सहज रीति जहां चाहो वहां चलाते हैं, वह कर्म में लाते हैं, ऐसे अभ्यासी को जैसे, कैसे, कैसे अभ्यासी को कहा बाबा ने? कैसे अभ्यासी को? जैसे स्थूल हाथ पांव की जैसे चाहे हम्म। वैसे आप पैर में हम्म। चल लगा सकते हो, ऐसे अभ्यासी का। ऐसे क्या अभ्यासी? ऐसे आप बुद्धि की। मतलब हाँ, बुद्धि की। मन बुद्धि को भी, हाँ, जब चाहो जहां बुद्धि चाहो को वैसे जैसे आप चाहो, लगा सकते हैं। हाँ वहां लगा सको, ये कह रहे हैं बाबा। ऐसे हो क्या? ऐसे अभ्यासी को ही क्या कहा जाता? मास्टर सर्वशक्तिवान व मास्टर नॉलेजफुल कहा जाता है। अगर ये अभ्यासी नहीं, तो मास्टर सर्वशक्तिवान व नॉलेजफुल नहीं कह सकते। नॉलेजफुल का अर्थ ही है जिसको फुल नॉलेज हो कि इस समय क्या करना है क्या नहीं करना है, इससे क्या लाभ और क्या करने से हानि है। यानी अपने को देख पाना, अंतर्मुखी होकर। और उसके लिए चाहिए चेकिंग। जो संकल्प हम कर रहे हैं, ये संकल्प करने से मुझे फायदा होगा कि नुकसान हो रहा है? नुकसान हो रहा है तो क्या करना है? आदेश शक्ति का प्रयोग करना है। मन क्यों करे वो संकल्प? मन राजा है क्या? अगर संकल्प समर्थ नहीं है, सपोज व्यर्थ है, तो कोई बात नहीं। चेकिंग और आदेश। हे मन, क्या सोचता है, कहाँ जाता है? उधर जाने की मना है, इधर चलो। ये किसने कहा? किसने आदेश दिया ये? आत्मा आत्मा ने। आत्मा कहाँ है? मन बुद्धि संस्कार है कि मन बुद्धि संस्कार से अलग है?
मन बुद्धि संस्कार के मालिक है ना, अलग है। हम्म। आत्मा माने जैसे हमारा शरीर है, अब शरीर में हमारे हाथ है, तो हाथ को शरीर से अलग कहेंगे क्या? उसका हिस्सा है। पैर उसका हिस्सा है, लेकिन शरीर के अंदर है ना। ऐसे ही आत्मा पूरी है, इन तीनों को मिला के आत्मा कहते हैं। उसका एक भाग है मन। मतलब पूरा शरीर तो एक आत्मा हो गया जैसे, और उसका जो हाथ है एक मन हो गया, पैर उसकी बुद्धि, मतलब सपोज कर रहे हैं हम, है नहीं, ये उसकी बुद्धि हो गई, सर है, सर का भाग अलग हो गया, संस्कार हो गए। ऐसे है। तो ये पूरा जो स्वरूप है, मन ओम बुद्धि शांति। संस्कार सहित। हाँ। ओम शांति। जैसे कहते हैं ना, आत्मा ऑब्जर्वर है, अपने ही मन बुद्धि संस्कार हम्म। को साक्षी होकर देख रही है। हम्म। तो देखने मन वाली को कैसा देखूं मैं? तो है उसी के अंदर, साक्षी होकर देख रही है ना, अपने हाँ। ही कर्मेंद्रियों को, जैसे हम हाथ पैर सबको साक्षी होकर देख रहे हैं कर्म करते हुए। हम्म। तो वो ऐसे आत्मा बस एक ऊर्जा है। ऊर्जा अब उस है। ऊर्जा के अंदर ये बस ऊर्जा की कार्य प्रणाली है, मन संकल्प करने की ऊर्जा है। वो बुद्धि है, उसका भाग है। बस वो एक प्रकाश है, ऊर्जा है। जैसे हाँ, प्रकाश का पुंज है वो। उसमें क्षमता है ऐसे देखने की। जैसे स्टार बनाते हैं ना हम, स्टार क्या है? अब स्टार के अंदर हमने बिंदी बना दी, ये स्टार, ये आत्म, ये मन है उसका। उसके अंदर हमने बुद्धि बना दी, तो ये जो स्टार का पूरा ये कवर है, ये आत्मा है। लाइट, एक लाइट प्रकाशित, स्वयं प्रकाशित एक लाइट है, वो आत्मा है। ठीक है ना? तो बाबा क्या कह रहे हैं? यदि जैसे बल्ब है ना, हम्म। जैसे बल्ब है, मतलब स्विच ऑन किया, लाइट फैल गई, वो एनर्जी हो गई उसकी। हम्म। ऐसी आत्मा है, मतलब महसूस किया, जो एनर्जी है वो फैल जाती है, या उसको हम सिकोड़ लेते हैं, ऐसे ही है ना। हाँ, जो उसकी कार्य प्रणाली है, यानी कि वो तो उसकी सारी शक्तियां हैं। अब उसके अंदर, बल्ब के अंदर जो उसका जो चमकीला भाग जो अंदर चमक रहा है, वो उसका तो मेन भाग है। लेकिन उसे चमकाने वाला, या जो टोटल है, जो स्वयं प्रकाशित है, एक लाइट है, वो पूरी आत्मा। उस पूरे भाग को आत्मा बोल रहे हैं हम, जो सब मिलाकर है। गुण शक्ति, उसकी कार्य सारी क्षमताओं को मिलाकर जो एक प्रकाश है, वो प्रकाश का पुंज एक आत्मा है। अब उसके अंदर जो बहुत सारी एबिलिटीज हैं, वो अलग अलग है। आंख देख रही है, मुख बोल रहा है, ये है ना, ऐसे शरीर के भाग है ये। तो ऐसे आत्मा का पूरा एक लाइट का पुंज है, अब उसके अंदर अलग अलग कार्य प्रणाली है। तो कौन देख रहा है? वो उस प्रकाश के अंदर वो एबिलिटी है देखने की स्वयं को। उसको कहते हैं आत्मा देख रही है। किसको देख रही है? मन को देख रही है। अब इसको अनुभव किया जा सकता है, व्यक्त नहीं किया जा सकता बहुत उससे। इसका कई बार प्रश्न उठता है कि अगर मैं मन को देख रही हूं तो कौन देख रहा है मन को? आत्मा देख रही है, तो आत्मा कैसी है? स्वयं प्रकाशित एक पुंज है। तो बाबा कह रहे हैं, यह अभ्यासी नहीं है तो मास्टर नॉलेजफुल या मास्टर सर्वशक्तिवान नहीं कह सकते। नॉलेजफुल का अर्थ ही है जिसको फुल नॉलेज हो कि इस समय क्या करना है, क्या नहीं करना है, इससे क्या लाभ है, क्या हानि है। यह नॉलेज रखने वाले ही नॉलेजफुल है ना? अगर हमें ये पता ही नहीं है और संकल्प करे जा रहे हैं, ये पता ही नहीं कि लाभ हो रहा है, हानि हो रहा है, तो नॉलेज कहाँ हुई? ये नॉलेज ही तो दी है ना। बाबा क्या दे रहा है? सिर्फ ज्ञान दे रहा है। उस ज्ञान में ही शक्तियां समाई हुई हैं। उस ज्ञान को जब हम उस रीति से यूज करते हैं, तो वो शक्ति बन जाता है। शक्ति कोई अलग से थोड़ी ना दे रहा है बाबा। ज्ञान ही वो एक शक्ति है। अब ज्ञान के जो भिन्न भिन्न भाग हैं, उसको हमने नाम दे दिया ना, इसके पहले डिस्कशन हुआ था इस पर। जैसे अभी बाबा नॉलेज दे रहा है इसमें सारी, तो ये नॉलेज की शक्ति है। नॉलेज एक टोटल हो गई। तो अब इसमें आज जो बाबा दे रहे हैं, वो किस चीज की शक्ति बोली जाएगी? बताओ। आज बाबा
किसकी शक्ति दे रहे हैं, मैं कौन सी शक्ति में जाएंगे ये सारे संकल्प जो आज की मुरली है? बताओ। ओम शांति दीदी, आत्मा की शक्ति। नहीं नहीं नहीं, आत्मा तो टोटल हो गई। हम्म, आत्मा के अंदर भिन्न भिन्न शक्तियां बोलते हो ना आप, ये शक्ति, सहन शक्ति, समाने की शक्ति, और ये वो। हाँ जी। तो इसको किस शक्ति के अंदर आप इसको वो डालोगे जो आज बाबा की मुरली अभी तक हमने पढ़ी? मास्टर नॉलेजफुल। बुद्धि। शांति बुद्धि दीदी, में। संग्रह शक्ति। संग्रह तो टोटल हो जाएगा, सारा संग्रह है आपके अंदर, तो सारे ज्ञान का संग्रह है। आप ऐसे कह रहे हो बाबू, जैसे मन में जा रही है या बुद्धि में जा रही है, इस टाइप से बोल रहे हो दीदी? नहीं नहीं नहीं, जो भी हम पढ़ रहे हैं, जैसे बाबा ने कहा अव्यक्त स्थिति में स्थित हो जाओ। क्या ये पता है तुम्हें, अव्यास से जब चाहो जब उसमें आ सकते हो, जब चाहो उसमें जा सकते हो? ये कैसे पता चलेगा मुझे किस शक्तियों के अंदर जा? दो तीन शक्तियां हैं इसमें, एक नहीं है। समाने की शक्ति, एकाग्रता की शक्ति। हाँ, इसमें एकाग्रता की संकल्प शक्ति, शक्ति भी है। परखने की शक्ति। परखने की परखने शक्ति। की कितने सारे क्वेश्चंस पूछ संकल्प। रहे हैं, तो ये कौन परखेगा? परखने की शक्ति में जाएगा ना। और समेटने की शक्ति, अभी अभी यहाँ, अभी अभी वहां, कौन कर रहा है? ये समेटेंगे ना। ओम शांति बुद्धि कर रही है ना, सब हाँ। कुछ परख भी रही है, सब कुछ को करने वाली कौन है? बुद्धि है ना। हाँ, करने वाली तो है, लेकिन कौन सी शक्ति का, परख हाथ का शक्ति है ना। इस्तेमाल? हाँ, परख सबसे पहले शक्ति, परख शक्ति चाहिए, परख शक्ति है समेटने की शक्ति, और निर्णय एकाग्रता कर की पा रही शक्ति, है, तभी सब शक्तियां जाग रही है। निर्णय शक्ति, राइट। ये काम, ये इन शक्तियों में विस्तार। ये ये भी संकल्प आएगा। जाएंगे। हाँ, विस्तार, विस्तार में मतलब राइट, विस्तार विस्तार को विस्तार। सार करने की शक्ति, सार का विस्तार करने की शक्ति। बिल्कुल ठीक, इन शक्तियों में जाएगा ये। अभी एक एक संकल्प एक एक उसमें जाएगा। कहाँ बाबा ने ये संकल्प करा तो वो समेटेगा। कहाँ बाबा ने निर्णय करने को बोला कि ये पता कर सकते हो, वो निर्णय शक्ति में जाएगा। ऐसे ये सारे संकल्प उन उन शक्तियों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएंगे। और जितना जितना ये संकल्प हम मुरलियां पढ़ते जा रहे हैं, वो एक एक उसमें, सपोज करो एक एक मटका है एक एक शक्ति का, उसमें वो संकल्प भरते जा रहे हैं। अब मेरे में कितनी निर्णय शक्ति भर गई, कितनी समेटने की शक्ति भर गई, मैं उस शक्ति का इस्तेमाल करके, तो ये समेटने की शक्ति का इस्तेमाल ज्यादा हो गया, तो अब मैं जब चाहे तब वापस आ जाऊं। आत्मा में समेट लिया मैंने, जब चाहे उसका विस्तार कर लूं, देह में आ जाऊं। ठीक है, क्लियर है ना? तो ये सारी जो नॉलेज दे रहे हैं, ये सारी शक्ति है, ये सारा शक्ति है। हम शक्ति पढ़ रहे हैं, शक्ति को ग्रहण कर रहे हैं। सपना बहन, म्यूट ऑन है आपका। तो बाबा क्या कह रहे हैं? यह नॉलेज रखने वाले ही, यह नॉलेज रखने वाले ही नॉलेजफुल हैं, और साथ साथ मास्टर सर्वशक्तिवान होने के कारण सर्व शक्तियों के आधार से यह अभ्यास सहज और निरंतर बन ही जाता है। नॉलेज तो हो गई, मगर कर पाने के लिए शक्ति चाहिए। तो ये दोनों, नॉलेज और शक्ति होने के कारण, ये अभ्यास बाबा कह रहे हैं सहज और निरंतर बन ही जाता है। अब है करने के ऊपर। और ये सहज कैसे होगा? शक्तियों के आधार से। और नॉलेज तो बाबा ने दे दी। लास्ट पढ़ाई का कौन सा पार्ट? गीता बहन, म्यूट करिए। आपको बार बार म्यूट कर रहे हैं, अनम्यूट कर रहे हो आप। कुछ कहना है? बाबा कह रहे हैं लास्ट पढ़ाई का कौन सा पार्ट है, और फर्स्ट पार्ट कौन सा है?
फर्स्ट पार्ट और लास्ट पार्ट यही अभ्यास है। कौन सा? क्या बोला बाबा ने? आज अमृत वेले का जो रिकॉर्डिंग भेजेंगे, जो लोग नहीं ज्वाइन थे कोई बात नहीं, उसको बाद में, लेकिन एक बार ना सुनना। उसमें स्वराज्य अधिकारी बनने का बाबा ने आज टचिंग जो कराई ना, उसको सुनने से बहुत अच्छा अनुभव होगा। तो बाबा कह रहे हैं फर्स्ट पार्ट और लास्ट पार्ट यही अभ्यास है। हम पूछ रहे थे क्या कहा बाबा ने? आत्मा का दीदी। हम्म। क्योंकि फर्स्ट पहला पार्ट क्या है? मैं कौन, और लास्ट भी नष्टो मोह स्मृति लब्धा, यानी कि आत्मा का ही बताते हैं लास्ट का। वो तो है, लेकिन इस मुरली में बाबा कह रहे हैं, देखो फिर से पढ़ती हूँ, ये नॉलेज रखने वाले ही नॉलेजफुल हैं, और साथ साथ मास्टर सर्वशक्तिवान होने के कारण सर्व शक्तियों के आधार से यह अभ्यास सहज और निरंतर बन ही जाता है। कौन सा अभ्यास? जब चाहो जैसे चाहो आत्मा को जिस स्थिति में चाहो वहां लगा सको। मतलब आत्मा बन के अभी जाओ परम धाम में, ड्रिल्स जो बाबा बता रहे हैं, अभी जाओ सूक्ष्म वतन में, कहा ना, अभी आप जाओ 5 स्वरूपों का लगा लो अभ्यास, उसको ले लो, जब चाहो देव स्वरूप में आ जाओ। यही अभ्यास बाबा कह रहे हैं पहला और आखिरी है। आत्मा बनना, वापस आना। लास्ट पार्ट भी यही है ना, मैं कौन सी आत्मा हूं। जैसे बच्चे का लौकिक जन्म होता है तो पहले पहले उनको एक शब्द याद दिलाया जाता है, वह सिखलाया जाता है ना। छोटे बच्चे का जन्म होता है तो उसको एक शब्द याद दिलाते हैं, या तो मम्मा पापा ऐसे बुलवाते हैं ना। यहाँ भी अलौकिक जन्म लेते पहला शब्द क्या सीखा? क्या सीखा सभी ने? मेरा बाबा। हम्म। बाबा। सब बाबा बाबा करते रहते हैं ना, तो बेबी है ना, बाप को याद करो, यही सिखाया बाबा ने। तो जन्म का पहला शब्द लौकिक का भी अलौकिक का भी वही याद रखना है, बाबा। ये मुश्किल हो सकता है क्या? बाबा कह रहे इतना इजी शब्द जो छोटे से बच्चे को पैदा होते को सिखाया जाता है, बाबा बाबा करना, वो भी बाबा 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 बोलता रहता है। अपने आप को ड्रिल करने का अभ्यास नहीं डालते हो, यह है बुद्धि की ड्रिल। मैं आत्मा, मेरा बाबा। ड्रिल के अभ्यासी जो होते हैं तो पहले पहले दर्द भी बहुत महसूस होता है। कईयों को होता है ना, जब कहो चलो अभी आत्मा बनो परम धाम में लेके चलो, तो कहेंगे सर दर्द हो रहा है। होगा पहले पहले थोड़ा सा, बुद्धि की तकलीफ होती है, थोड़ा सा हाँ, भारीपन। जो स्टार्टिंग में सोमान को अभ्यास करते जाना पड़े तो पहले होता था, अब नहीं होता है स्टार्टिंग में। हाँ, सामान के अभ्यास भी पहले लगातार करते रहो तो भी ऐसा लगता है कितना भारी हो रहा है। ओम तो अब नहीं शांति होता। दीदी। दीदी अगर किसी को ये चीज नहीं फील हुई, मतलब सामान के अभ्यास में तो ऑब्वियसली सिर भारी होता है, लेकिन अगर परम धाम की स्थिति में सिर भारी नहीं हो रहा तो ये चीज ठीक, मतलब ये सबके साथ होता ही है या किसी किसी के साथ नहीं भी होता? क्या नहीं होता? भारी होता है कि मतलब मतलब क्या पूछ रहे हो आप? मतलब मेरे को कभी नहीं फील हुआ कि सिर भारी हो रहा है परम धाम की स्थिति में, तो मतलब ये चीज ठीक है कि नहीं, हर नहीं एक को ठीक? नहीं, हमें नहीं हुआ, लेकिन किसी किसी को होता है, हर एक को नहीं अच्छा, होता है। ठीक है हर दीदी, एक को ठीक। नहीं, किसी किसी को ओके। होता है, हर एक को नहीं ओके। होता है। हम्म। उनका क्या है ना, कईयों का ब्रेन पर भी फर्क होता है, खाली योग से नहीं, ब्रेन का भी फर्क होता है कईयों को। तो किसी किसी को हो सकता है, उसमें ऐसा नहीं है कि आपकी योग की पावर कम है या ज्यादा है, लेकिन है, बॉडी का अपना इफेक्ट भी होता है। तो बाबा कह रहे होता है, जैसे बाबा बोल रहे हैं ना, ड्रिल के अभ्यासी तो पहले पहले दर्द भी बहुत महसूस होता है। अभी अभी अब सोचो, सबसे पहले 5 स्वरूप का अभ्यास करते थे ना तो जल्दी जल्दी नहीं होता था, और थोड़ा
ऐसा लगता था भारी हो गया, बस इतना कर लिया ना बहुत है। अभी फिर उसके बाद 11, 21, पहले तो बाबा ने 8 ही कहा था, बस 8 करो। फिर अभी 21 करने लगे, 108 करने लगे। 108 सोच के तो ऐसा लगता था कि कैसे हो सकता है। हाँ, था कि नहीं? जब बाबा ने पहले मुरली चलाई थी, बस 8 करना रात को सोते हुए। तो सोचो 8 अभी ऐसे लगता है बहुत थोड़ा है। ओम शुरू शुरू में शांति करते। दीदी। हम्म। दीदी कभी भी ऐसा पॉसिबल हो पाए ना कि मतलब कभी हमारा जैसे मुरली छोटी हुई और टाइम बचा 5 मिनट, तो कभी भी ना आप एक बार दिनचर्या बताइएगा कि ब्राह्मण जीवन की दिनचर्या में एक्चुअली सुबह अमृत वेला जैसे हम योग करते हैं, व्यक्तवाणी पढ़ते हैं, फिर उसके बाद हम साकार मुरली पढ़ते हैं, फिर दिन भर में क्या क्या होता है। एक बार आपने टाइम टेबल भी बनवाया था हमारा न्यू ईयर वाले देखो, टाइम पर। ये टाइम टेबल तो आप अभी अभी भी बनवा सकते हैं और बार बार बनवा सकते हैं, लेकिन उस पर चलना ना हर एक का अपना अपना होता है। पूरी हम्म। तरह टाइम टेबल पर एक्यूरेट टाइम टू टाइम ये मुश्किल होता है, क्योंकि कई बार कुछ हाँ दी, काम होते क्योंकि हैं, कई बार हाँ। मुश्किल है ना। हाँ तो जी। उसको आप ऐसे मत करो कि इसी टाइम करना है, बाकी आप अपना फोकस जरूर रखो कि मुझे हम्म। यही अभ्यास करने हैं दिन भर में। और जैसे वो मैंने 5 अगर रूपों इस के समय, अभ्यास भी करने हाँ होते हैं दिन में हाँ एक बार। हाँ हाँ, तो मैंने अगर हम्म। इस समय नहीं करा तो मैं उसको बाद में कर लूं। ठीक है दी। ऐसे करके करो तो वो आपके पास एक ना लिस्ट होनी चाहिए। वो रखते हैं ज्यादातर कि मुझे इस समय सकाश करनी है, मुझे 5 स्वरूप करने हैं, मुझे 4 धाम करने हैं, ये मेरे पास टोटल ओवरऑल होना चाहिए। अब उसको आपने इस सपोज 11 बजे नहीं करा हम्म। कि आपने लिस्ट बने 11 मुझे ये करना है, 12 बजे ये करना है, 1 बजे ये करना, तो ऐसे पॉसिबल मेरे साथ तो नहीं हो पाता कि मैं उसको टाइम टू टाइम करूं, लेकिन हाँ दी दिन वो भर में कभी भी है कर लिया। सबके साथ है, बट एक लिस्ट हाँ, चाहिए मुझे कि क्या क्या करना होता है। तो ये सारी में से आप कुछ भी निकाल सकते हो, और हर रोज एक ही चीज नहीं हो सकती, बोर हो जाते हैं। ठीक है। हम पर चलो 10 दिन तक हम यही करते रहे तो आप पूरे साल तक ये करते रहो, ऐसा भी नहीं हो पाता है। आप चेंज अच्छा। करते रहते हो उसको। आज ये ठीक है अभ्यास दी। कर लिया, आज मुरली में ये आया ना तो इसके ऊपर चिंतन करें। तो न्यूनेस चाहिए। तो वो हम्म। न्यूनेस को हमें खुद ऐड करना है कि चलो आज आपने मुरली की में, आज बाबा ने सपोज करो ये बात करी आज की ड्रिल करनी है, तो आज मैं वही वाला हम्म। अभ्यास कर लूं। इसीलिए तो बाबा मुरली अलग ठीक अलग है। देते हैं रोज। हम्म। तो ये हमें शुक्रिया खुद को दीदी। ऐड करना पड़ेगा अपने इंटरेस्ट से। ठीक है दूसरे के दीदी। इंटरेस्ट से आप नहीं चल सकते सारा टाइम। ठीक है चलो, दीदी। हाँ। तो बाबा ने कहा पहले पहले छोटे बच्चे को याद दिलाया जाता है। बाबा कह रहे हैं ऐसा नहीं कर सकते आप, पहले पहले तो दर्द होता है, महसूस होता है, मुश्किल लगता है ड्रिल, लेकिन जो अभ्यासी बन जाते हैं वह फिर ड्रिल करने के सिवाय रह नहीं सकते। जैसे एक्सरसाइज करने वाले होते हैं ना, ये तो सभी को अनुभव होगा। थोड़ा नशा चढ़ता है, अभी 21 जून आने वाली है, एक्सरसाइज चलेगी तो सब क्या सोचते हैं, हम भी शुरू करेंगे, हम भी शुरू करेंगे। एक हफ्ता शुरू करी, धीरे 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 फिर फिर क्या होता है, क्योंकि थोड़ा दर्द होना शुरू होगा हाथ पैरों में, आज बहुत ज्यादा कर लिया तो हाथ पैर थोड़ा 3 4 दिन शरीर दर्द करेगा, फिर क्या सोचते हैं चलो थोड़ा आराम करते हैं अभी, फिर शुरू करेंगे, और फिर ऐसे करते करते दर्द होता है ना शुरू में, नए नए हाथ पैर मोड़ते हैं। और जिनको आदत पड़ जाती है उनको रोज करना ही है आधा घंटा 1 घंटा, बिना ओम उसके चैन ही शांति। नहीं पड़ता। हाँ। जैसे बाबा का शरीर नहीं है तब भी बाबा को सब कुछ पता है, देखो हमारे बारे में सब हाँ, कुछ। कि हम स्टार्टिंग में ज्ञान में आते हैं तो क्या होता है, फिर क्या होता है, सब कुछ बाबा जानते हैं। देख लो तभी तो नॉलेजफुल है ना। वही ना, आपकी ज्ञान का सागर क्यों कहा है कि वो बच्चे कुछ हम्म। भी कहें उसे सब कुछ मालूम। हम्म। यही तो है भगवान जिसको कहते हैं। तो बाबा ने कहा यह अभ्यासी बन जाते हैं, फिर वो उस ड्रिल के सिवाय रह नहीं सकते। तो यह भी बुद्धि की ड्रिल कराने का अभ्यास कम होने के कारण पहले मुश्किल लगता है, फिर माथा भारी होने माथा भारी रहने का व कोई ना कोई विघ्न सामने बन आने का अनुभव होता है। माथा भारी हो गया और नहीं कर पा रहे हैं तो फिर थोड़ा छोड़ देते हैं, विघ्न भी आने लगते हैं, ऐसे अनुभव होते हैं। बाबा ये बता रहे हैं जो
इस बीच में होता है, आपके अभ्यासी बनने और अभ्यास करने के बीच में जो ये आते हैं विघ्न। अब ये विघ्न भी आते आते जब बहुत समय हो जाता है और आप विघ्न जीत बन जाते हो, तो विघ्न भी आते हैं तो आपको क्या लगता है, ये तो आते हैं, इनको तो आने का काम है, हम अपना काम करें, इनको करने दो जो करते हैं, जो पक्के हो जाते हैं। तो ऐसे ही ये भी, तो ऐसे अभ्यासी बनना है, ये बनना ही है। इसके सिवाय राज्य भाग्य की प्राप्ति होना मुश्किल है। बाबा कह रहे हैं मैं कुछ नहीं कर सकता, तुम सोचो मैं तो राजा बनना है, मुझे ये बनना है, बाबा कांट डू एनीथिंग। जिन्हों को ये अभ्यास मुश्किल लगता है तो प्राप्ति भी मुश्किल है। इसलिए इस मुख्य अभ्यास को सहज और निरंतर बनाओ। ऐसे अभ्यासी अनेक आत्माओं को साक्षात्कार कराने वाले साक्षात बाप दादा दिखाई दें। ऐसे अभ्यासी अनेक आत्माओं को साक्षात्कार कराने वाले साक्षात बाप दादा दिखाई दे। भगवान दिखाई दो आप, सोचो कितनी बड़ी बात है। बाबा भगवान आप में देख रहा है, मास्टर भगवान, इसमें कितना बड़ा स्वमान छिपा हुआ है। मास्टर सर्वशक्तिमान माने मास्टर भगवान, साक्षात भगवान दिखाई दो। जैसे वाणी में आना कितना सहज है, ऐसे वैसे ही वाणी से परे जाना भी इतना सहज होना है। होना है, चाहिए नहीं, होना ही है। बाबा कह रहे हैं तो मतलब है। अच्छा, कि मुरली पूरी हुई है ना, अच्छी मुरली, बस ड्रिल डेट भी सिखा रहे। लेते। हाँ, 18 डेट भी 18/6/71, 18/6/26। आज की 18। डेट 18/6 और हम्म। अच्छा, आज भी आज 18 18/6। ही है। 18/6/71, ओ सेम डेट है, वाह। अठारह18 जून, छः 18 जून। इकहत्तर और 18/6/26। वेरी गुड, अच्छा नोट किया आपने। इसी तारीख को मुरली चली थी बाबा। वाह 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 वाह। ऐसा तो कोई विशेष दिन ही होता होगा जो उस दिन वही मुरली पड़ी जाए। तो इस मुरली को तो आज कितनी बार पढ़ लेना चाहिए। ठीक है। ओम शांति दीदी। 55 साल बाद समझ लो डेट आई। 55 साल बाद, सेम डेट सेम। वेरी नाइस। ऐसा कोई कोई मुरली के साथ होता होगा, वही मुरली उसी दिन और उसी समय, उसी मंथ, समय तो हमारा अलग हो सकता है लेकिन उसी मंथ पे पड़ी जा रही है। इस मुरली को एक बार शाम को और पढ़ लेना। शाम को चलाते थे ना व्यक्त मुरली बाबा। चलो, 5 मिनट मनसा सेवा करते हैं। और आज थर्सडे है इसलिए जल्दी छोड़ेंगे। सभी भ्रिकुटी के बीच स्थित हो जाए, उसके बाद वरदान पढ़ेंगे। बाप दादा का हाथ अपने सिर पर अनुभव करें, दृष्टि लें। मैं विश्व कल्याणकारी आत्मा मास्टर रहम दिल, मास्टर करुणा निधान, संसार की सभी आत्माओं ग्लोब पर इमर्ज करती हूँ। अपने को पूज्य स्वरूप में देखें। मास्टर करुणा निधान, विष्णु स्वरूप,
मुझसे चारों ओर लाइट और माइट की किरणें फैलती गई, और एक नजर डालें सारी धरती पर। भक्त आत्माएं, चाहे वो किसी भी धर्म की है, ऊपर की ओर देख रही है। उनके इष्ट अनुभव करें, मेरे चारों हाथों से अलग अलग धर्म पिताएं इमर्ज हो रहे हैं। क्राइस्ट, बुद्ध, इब्राहिम, गुरु नानक, और मेरे सिर के ऊपर अव्यक्त बाप दादा, बीचों बीच शिव बाबा, और मेरा स्वरूप विष्णु चतुर्भुज। सभी धर्म की आत्माएं मुख्यतः इन्हीं धर्मों को फॉलो करती हैं। छोटे छोटे मठ पंथ वो अलग है। मेरे द्वारा, मुझ निमित्त मास्टर पालनहार के द्वारा सर्व आत्माओं को उनकी शुभ इच्छाएं पूर्ण हो रही है। मेरी भ्रिकुटी से बाबा की किरणें मुझ आत्मा में, मुझसे सारी विश्व की आत्माएं शांति, शक्ति, शुद्ध प्रेम, पवित्रता, सुख, आनंद की, ज्ञान की अनुभूति कर रही, प्राप्ति कर रही। चारों ओर किरणें फैलाएंगे 2 मिनट। मुझे आत्मा से निकलने वाली किरणें सभी की आत्मा में, उनको जो चीज चाहिए, जो प्राप्ति चाहिए, शक्ति की, सुख की, वो करा रही है। किन्हीं के जीवन में विघ्न है, उन्हें समाप्त कर रही है। किन्हीं के शरीर अस्वस्थ है, उन्हें स्वस्थ कर रही। किन्हीं के मनों में अशांति है, उन्हें शांत कर रही। मैं मास्टर पालनहार अपने स्वरूप को मर्ज करेंगे, वापस आएंगे भ्रिकुटी के बीच। आज का वरदान, दीदी पढ़े दीदी। पढ़िए। बाप दादा का वरदान है, हम सब अपने सर पे अनुभव करेंगे और बाप दादा से आज का वरदान लेंगे। आज का वरदान है, श्रेष्ठ मत के आधार पर मायावी संग दोष से परे रहने वाले शक्ति स्वरूप भव।
श्रेष्ठ मत के आधार पर मायावी संतोष से परे रहने वाले शक्ति स्वरूप भव। बच्चों की एक कंप्लेन रहती है कि संबंधी नहीं सुनते, संग अच्छा नहीं है, इस कारण शक्तिशाली नहीं बन सकते। लेकिन श्रेष्ठ मत के आधार पर ज्ञान स्वरूप शक्ति स्वरूप के वरदानी बन अपनी स्थिति को अचल बनाओ। साक्षी होकर हरेक का पाठ देखो, अपने सत्वगुणी पाठ में स्थित रहो। सदा बाप के संग में रहो तो तमोगुणी आत्मा के संग के रंग का प्रभाव पड़ नहीं सकता। आज का स्लोगन, कर्मयोगी वह है जो कर्म के कल्प वृक्ष की डाली पर बैठ कर्म करते भी उपराम स्थिति में रहे। कर्मयोगी वह है जो कर्म के कल्प वृक्ष की डाली पर बैठ कर्म करते भी उपराम स्थिति में रहे। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया दीदी, शुक्रिया आप हाँ, सभी आत्माओं का। शुक्रिया। ओम शांति, ओम ये शांति। पीछे कोमल बहन ने एक मैसेज किया है कि शुरू में बाबा ने कहा कि कार्य करते परम धाम नहीं जाना, ये बात समझाना प्लीज। ये कब कहा बाबा ने? अगर कहा है, मुरली में आपने सुना है, तो किसी विशेष परिस्थिति में कहा होगा। कई बच्चे ऐसे होते हैं कर्मयोगी बनने में जो शुरुआत की स्थिति में जैसे नहीं जा पाते, परम धाम नहीं अनुभव कर पाते। तो परम धाम का अनुभव करते तो कार्य रुक जाता है, और कार्य करते हैं तो योग नहीं कर पाते। तो ऐसी स्थितियों में बाबा ने कहा था बिंदु मत बनो आप, है ना, एक मुरली में, बिंदु की स्थिति में मत आओ आप। स्वमान लो या और जो अभ्यास है वो करो। ये हर एक के लिए लागू नहीं होता है। एक मुरली में कहा था ओम शांति कि बाबा हाँ, कहते हैं बाबा बिंदु खिसक जाती है, हम बिंदु नहीं बन। हाँ, तो बाबा कहते हैं कोई हाँ, बात नहीं, क्योंकि तुम्हें तो स्थूल में देखने की आदत हो रही है ना, तो अपना फरिश्ता हाँ। तो लाइट का अब बना तो लो। प्रैक्टिस अब तो प्रैक्टिस करते करते सबको चलते फिरते भी 5 स्वरूप का अभ्यास कर सकते हो। कभी परम धाम कभी नीचे, नहीं कर सकते हो भी आप। बिंदु के बारे में कहा था, बिंदु में टिक नहीं सकते हैं बाबा ने कहा। हाँ, तो वो अलग अलग परिस्थिति है, ऐसे नहीं है कि वो हमारे लिए एक नियम बन गया कि नहीं, टिकना ही नहीं है परम धाम में। वो कहा था कुछ बच्चों के आगे जो नहीं कर पाते उस समय कहा, लेकिन वो स्थितियां चेंज होती रहती है, फिर बच्चे प्रैक्टिस करने लग जाते हैं तो उसमें टिकने लगते हैं। अभी तो चलते फिरते आप कभी परम धाम कभी बिंदु, कब जब अब अनुभव कर रहे हो बाबा परम धाम से लाइट डाल रहे, तो परम धाम का अनुभव करते हो ना आप। तो ऐसा नहीं है कि नहीं कर सकते। लेकिन कुछ बच्चों के लिए जो नहीं कर सकते उनको कहते हैं बाबा आप दूसरी स्थिति में आ जाओ। आप यहाँ अनुभव करो कि चलते फिरते मेरे सिर के ऊपर है। अभी तुम ब्रेन में ही अनुभव कर लेते मेरे मस्तिष्क के अंदर ही परम धाम है। तो वो स्थितियां चेंज होती रहती हैं। ठीक है, क्लियर है? कोमल बहन है इसमें कि नहीं? हाँ जी दीदी, ठीक है। आज शुरुआत में बोला था, आज वाली मीटिंग से ही, तो तब शायद मुझे समझने में गलती है। आज वाली मतलब जो हमने पढ़ी है? काफी हफ्ते, हाँ जी, शुरुआत में आपने आवाज से एक परे और मिनट। मतलब समझा रहे थे ना तब। हाँ, कहाँ लिखा है कि परम धाम में? आवाज से परे और जब लाइन आई थी ना शुरू में, आवाज से परे रहना अच्छा लगता है, व आवाज में रहना अच्छा लगता के है। बाद, हाँ जी। असली देश व असली स्वरूप में आवाज है। असली देश कौन सा? परम धाम। जब अपने असली स्थिति में स्थित हो जाते हो तो आवाज से परे स्थिति अच्छी लगती है ना। जब चाहे जैसे चाहे वैसे ही स्वरूप में स्थित हो जाए, जैसे योद्धे। मुझे बताओ लाइन में कहाँ है? अभी अभी कहे परमधाम निवासी बन जाओ, जो ऐसी प्रैक्टिस है जो कहते हैं इस देह और देह के देश को भूल अशरीरी परमधाम निवासी बन जाओ। अभी परमधाम निवासी से अव्यक्त स्थिति में आ जाओ। ऐसा अभ्यास हुआ है, वह जब परमधाम निवासी बनने चाहे तो परमधाम निवासी की बजाय बार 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 आवाज में आ जाए। ऐसा अभ्यास तो नहीं करते हो? अपनी बुद्धि को जहां चाहे वहां, ये वाला बोल रही है लाइन? हाँ जी दीदी, इसी वक्त बोला था आपने, ऐसा ही कुछ। नहीं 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 नहीं, वो मतलब वो उस इसको समझाने के लिए बोला होगा कि कई बार हम नहीं कर पाते हैं। जब हम परम धाम में बैठकर योग करते हैं, वो वाली बात, जैसे हम अभी सपोज करो योग में बैठे हैं, तो योग में हम परम धाम की अनुभूति कर रहे हैं। तो उस समय बार बार आप देह में आ रहे हो,
आपको याद आ रहा है मुझे ये कार्य करना है, मुझे वो कार्य करना है, तो बाबा वो कह रहे हैं उसमें आपको एकाग्रता होनी चाहिए। बार बार ध्येय में आने की जरूरत क्या है। और जब हम कर्म योगी हैं यानी कि हम कार्य करते, तो आप करो, ये बोला था, है ना। कार्य कर रहे, कर्म योग में है, खाना बना रहे, तो आप जाना आना कर रहे हो, तो उसको बाबा कह रहे कर्म योगी की स्थिति। और अगर ऐसा बोला है तो वो ठीक नहीं है। आप कभी भी किसी भी स्थिति में स्थित हो सकते हो। वो समझाने में, एक्चुअली वो जो चीज समझानी होती है तो वो उस तरह से उस समय कह दिया जाता है, ऐसा नहीं है। कभी भी कर सकते हो आप। मगर जब हम बैठकर पूरी तरह योग करते हैं, सपोज आधा घंटा 1 घंटा, उसलिए इसमें आपको से जरूरत अगली नहीं है, लाइन है। लेकिन आ जाते हैं बाई चांस, हाँ है जी, ना। इसमें से अगली लाइन है, जब परम धाम में जीवन में क्या होता नहीं नहीं, आप उसको वो कर दीजिए, ऐसा कुछ नहीं है। आप कभी भी स्थित हो सकते हो परम धाम में, ठीक है। है। जी जी, शुक्रिया। हम्म। वरदान सुना दिया ना। ठीक है, अभी वाटर चार्ज करते हैं। हाथों को रब करेंगे। मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान हूँ, मैं मास्टर सर्वशक्तिवान। टच करेंगे, बाबा से कनेक्ट होंगे और 21 टाइम्स सोमान का अभ्यास करेंगे। मैं पवित्रता का सूर्य हूँ। ओम शांति। धन्यवाद करेंगे जल का। थैंक यू वाटर, थैंक यू प्रकृति, थैंक यू यूनिवर्स। इस अमृत तुल्य जल को ग्रहण करने वाली आत्माएं, उनका मन शांत हो, उनके विघ्न दूर हो, समस्याएं दूर हो, सुख शांति प्रेम आनंद पवित्रता उनके जीवन में धारा प्रवाह होते रहे। आपसी संबंध मधुर रहे, अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो, बुद्धि में ज्ञान स्पष्ट हो, बाबा के संग का अनुभव हो, लौकिक परिवार की आत्माएं भी सभी ज्ञानी योगी सहयोगी बन जाएं, विघ्न बंधन बाधाएं सब समाप्त हो जाए। इस जल को ग्रहण करने वाली आत्माएं यज्ञ स्नेही सहयोगी बन गई हैं। सर्व का कल्याण ही कल्याण हो, कल्याण ही कल्याण हो। शुक्रिया बाबा। ओम शांति। ओम शांति। थैंक यू सो मच। थैंक यू दीदी, थैंक यू सो मच, थैंक यू बाबा। ओम शांति। ओम शांति। ओम शांति। ओम शांति दीदी। शुक्रिया ओम बाबा, शांति। शुक्रिया दीदी, शुक्रिया। शुक्रिया। शुक्रिया शुक्रिया। ओम शांति। ओम शांति। ओम ओम शांति शांति। ओम शांति। दीदी। ओम शांति। ओम शांति। शुक्रिया दीदी, बहुत बहुत शुक्रिया दीदी, ओम शुक्रिया बाबा, शांति। शुक्रिया सभी। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया दीदी, सबको ओम ओम शांति। शांति। ओम शांति।